Hello guys, you are watching Siva Learning. You can also visit us on www.sivalearning.in. So today I am going to tell you about the lots of news about the State Counseling, All India Counseling, AIIMS Counseling and All India Quota Mop-up Round, Stray Round, who are eligible for the mop-up round, who are not eligible for the mop-up round, what are the procedure for the mop-up round, who can apply in mop-up round, the person who got seat in first round, is he eligible for the second round. So there are many questions and many doubt I will explain today, okay. And it's like news, approximately 8 to 10 news, and the process and procedure I will tell. So please, I will request one thing. Just watch the video till last and it's only for your benefit, okay. So let's see, start from the West Bengal. The West Bengal round 2 is postponed, I think you all know very well, but the students who got seat in round 1 can start their classes from the August 1. You can see here circular for classes start UGWB 2018, okay. So here you can see the time for the commencement of the academic session 2018-19 batch will be from 1st August 2018. Not only in West Bengal but from the other state also, the students who got seat in round 1 can visit the college from 1st August. Maybe they start their sessions, okay. Let's see about the AIIMS. You can visit the official website of the AIIMS. The URL is www.aimsexams.org. Okay. So what are the news? The news is that what are the vacancy after round 3. Okay. So here is your vacancy. AIIMS New Delhi, the vacancy is 0. AIIMS Bhopal, the vacancy is 12. The Bhubaneswar vacancy 9, Jodhpur 6, Patna 33, Raipur 33, Rishikesh 16 and Mangalagiri 19 and Nagpur 25. Total vacancy is 158. So according to my opinion, the students who is going to fill up the choice for the next round, please see the vacant seat matrix, okay. According to the vacant seat matrix, you should fill the choice for the next round, okay. And this will be very beneficial for the people who is going to do the choice filling for the next round, okay. So West Bengal over and AIIMS is also over. Now let's see about the All India Counseling. देखिए ऑल इंडिया काउंसलिंग का क्या था, अभी तक ये चांसेस थे कि रिजल्ट जो होगा 27 या 26 को आ जाएगा, पर वो केस फाइनल नहीं हुआ. एक तो फाइनल हुआ लेकिन अभी एक पेंडिंग है, उसकी हेयरिंग जो है वो 30th को है, ठीक है. आप यहाँ देख सकते हैं, हॉनरेबल हाई कोर्ट ऑफ बॉम्बे नागपुर बेंच हैज आंसर द PIL नंबर 87 18 2 31 07 2018, मतलब 31 अगस्त को एक फिर से हियरिंग है, ओके. अब देखिए उसके बाद ही रिजल्ट आने के चांसेस हैं. सो उसमें आप क्या कर सकते हैं, यू कैन नॉट डू ऑल्सो एंड वी कैन नॉट डू ऑल्सो एनीथिंग, ओके. जस्ट कीप पेशेंस एंड बी रिलैक्स, रिजल्ट विल कम. जिसके मार्क्स अच्छे हैं उनको तो कॉलेज मिलना ही मिलना है, जिसके मार्क्स अच्छे नहीं हैं वो फिर स्टेट काउंसलिंग में ट्राई करिए, ठीक है, ओके. सो ये भी न्यूज ख़त्म. आइए देखते हैं KEA का, ओके. सो KEA का न्यूज क्या है कि मॉप अप राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया. द रजिस्ट्रेशन फॉर मॉप अप राउंड इज स्टार्टेड. यू कैन डू द रजिस्ट्रेशन फॉर द मॉप अप राउंड. द पीपल हु फेल टू रजिस्टर फॉर द राउंड 1 एंड राउंड 2 कैन डू रजिस्टर इन मॉप अप राउंड. एंड द पीपल हु ऑलरेडी रजिस्टर्ड इन राउंड 1 एंड राउंड 2, नो नीड टू रजिस्टर इन मॉप अप राउंड, ओके. Your registration of round 1 and round 2 will automatically move for the mop-up round, okay. The people who got seat in round 1 cannot eligible for the mop-up round. The people who got seat in round 2 are not eligible for the mop-up round, okay. The students who got seat in round 1 and rejected their seat are eligible for the mop-up round.
So there are the many important question. If you have more doubt, you can call me, you can WhatsApp me, sure you will get reply. And option entry for the medical and dental. Second round ki jo option entry ki date thi usse bhi extend karke 3rd August tak kar diya gaya hai. You can see from your 3rd August, okay. So aap second round ki choice filling bhi yani option entry easily kar sakte hain. You have enough time, okay. So just be relaxed and do the and take the seat matrix and vacancy after the round one. According to the vacancy after the round one, you can do the choice filling for the round two, okay. Any other news? Yeah, okay, yeah. The option entry for CET 2018 second round is also going on. The people who already registered in round two can do the option entry for second round of CET. Okay, so this is also over. Now you come to the Uttarakhand. The Uttarakhand round one, you all know that already over. Round two registration and fee payment in everything over. But the round two choice filling is postponed because of All India Quota second round. All India Quota jo Maharashtra ka case chal raha, okay, uske karan isko postpone kar diya gaya second round ko. और अभी कोई इसका डेट नहीं है. देयर इज नो फिक्स डेट व्हेन दे आर गोइंग टू स्टार्ट फॉर द चॉइस फिलिंग ऑफ राउंड टू. ओके, सो ये भी अभी स्टॉप ही है. नाउ उत्तराखंड आल्सो ओवर. द उत्तराखंड वेबसाइट यू कैन विजिट hnbumuexams.com. ओके, एंड इफ यू वांट द सीट मैट्रिक स्टेट कोटा राउंड टू यू कैन सी फ्रॉम हियर. देयर आर मेनी इंपॉर्टेंट मेनूज, सब मेनूज आर देयर. If you want to know more about this, then please I request everyone that just visit the official website only, okay? Because if you are visiting the official website, I am sure you will get lots of data and which is important, okay? Now you come to Uttar Pradesh. What is going on in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh round 2 choice filling is also stopped from last 1 week. एक वीक से पहले से यहाँ की चॉइस फिलिंग स्टार्ट, सॉरी रजिस्ट्रेशन और फी पेमेंट हो गया है, बट चॉइस फिलिंग वो अभी स्टॉप कर दी है. आप यहाँ से देख सकते हैं. सी द ऑनलाइन चॉइस सबमिशन फॉर यूपी नीट यूजी 2018 विल बी अवेलेबल आफ्टर वेरी सून. और ये लास्ट 1 वीक से दे आर गिविंग द सेम थिंग. ओके, सो जब तक ऑल इंडिया सेकेंड राउंड का कोई डिसीजन नहीं हो जाता है, मोस्ट ऑफ द स्टेट स्टॉप देयर काउंसलिंग. ओके, नाउ यू कैन सी फॉर द ओडिशा जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन. ओके, सो बहुत लोग का मेरे पास कॉल आया कि सर ओडिशा की रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गई है सेकेंड राउंड की, बट वो नहीं हुई है. ओडिशा सेकेंड राउंड रजिस्ट्रेशन फॉर MBBS एंड BDS इज नॉट स्टार्टेड टिल नाउ. It is going to start on July 31st or maybe more later than that. Okay. Okay, because if you want to do from here registration, when you are going to click this, it will not accept the MBBS registration. You can visit the official website of Odisha JOJEE.NEET.IN. Okay. This is the official website of Odisha NEET 2018. सो उड़ीसा का भी स्टॉप है. अभी ज़्यादा परेशानी मत लीजिए. ये आपको 31st के बाद ही रजिस्ट्रेशन MBBS BDS का सेकेंड राउंड के लिए कर सकते हैं. ओके, तो ये भी न्यूज़ आपकी समाप्त होती है. दूसरा न्यूज़ आ जाता है MP का. ओके, MP का भी सेम न्यूज है कि नोटिस रिगार्डिंग सस्पेंशन ऑफ फर्दर काउंसलिंग प्रोसेस. ये भी अपना सेकेंड राउंड अभी तक स्टॉप करके रखे हैं. ओके, जस्ट बिकॉज ऑफ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, महाराष्ट्र का जो केस है उसी के कारण ये लोग अभी तक ये लोग भी रुके हुए हैं. लेट्स सी द नोटिस. मध्य प्रदेश राज्य स्त्री संयुक्त काउंसलिंग की नीट यूजी 2018 की द्वितीय चरण की काउंसलिंग अखिल भारतीय कोटे की रिक्त सीटों के राज्य को वापस होने तक. तब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि काउंसलिंग क्यों स्टार्ट कर दी जा रोक दी गई है. होता क्या है, जब ऑल इंडिया की सेकेंड राउंड हो जाता है, ठीक है,
उससे जो सीट बचती है, मान लीजिए कोई बच्चे एम्स में चले गए या कुछ सीट रिक्त रह गई, वैकेंट रह गई, उस सीट को फिर स्टेट को रिटर्न कर दिया जाता है। तो वो सीट जब स्टेट को रिटर्न आती है तो उस सीट को मिला के और स्टेट का जो सेकंड राउंड होता है उससे बची हुई सीटें जो होती हैं गवर्नमेंट की, उन दोनों को मिला के मॉपअप राउंड होता है। तो जब तक ऑल इंडिया की सेकंड राउंड नहीं होगी तब तक ये लोग भी अपना सेकंड राउंड नहीं करा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ से जो वैकेंट सीट है वो आनी चाहिए, ठीक है। वो स्टेट को 15% में से जो सीटें वैकेंट बन जाती हैं तो ऑल इंडिया वो क्या करता है, स्टेट को रिवर्ट कर देता है। तो इसीलिए ये लोग भी अपने हर चीज़ को, मतलब सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग स्टार्ट स्टॉप कर दिए हैं। और ये 0305 ये कुछ ओल्ड न्यूज़ था, ठीक है, लेकिन अभी ये पूरा बंद चल रहा है, ठीक है, ये केस के बारे में। तो ये तो आपका पूरा जो न्यूज़ था नीट के बारे में। अब आइए चलिए ऑल इंडिया की जो काउंसलिंग है या स्टेट काउंसलिंग है वो कैसे होगा। फर्स्ट या सेकेंड राउंड तो हो गया लेकिन उसके बाद भी अपने पास मॉप अप है और स्ट्रे है, उसके लिए प्रोसीजर क्या है वो देखते हैं। ओके, तो देखिएगा अगर हम ऑल इंडिया देखते हैं तो ऑल इंडिया की आपकी MCC राउंड वन काउंसलिंग होती है, फिर राउंड टू होती है जो कि राउंड टू अभी पेंडिंग है, मॉप अप राउंड होता है, ठीक है। मॉप अप राउंड भी DGSC करवाती है। मॉप अप राउंड के बाद जो होती है एस्ट्रे वैकेंसी जो होती है, एस्ट्रे वैकेंसी मॉप अप राउंड, एस्ट्रे वैकेंसी यूनिवर्सिटी लेवल पे होता है। इसके बारे में हम कुछ एलिजिबिलिटी देखेंगे। जो लोग राउंड वन राउंड टू में रजिस्टर्ड किए हैं या मॉप अप राउंड में रजिस्टर किए हैं एस्ट्रे वैकेंसी के लिए एलिजिबल वही केवल होंगे। द पीपल हु फेल टू रजिस्टर फॉर राउंड वन राउंड टू और मॉप अप दे आर नॉट एलिजिबल फॉर द एस्ट्रे वैकेंसी, ओके, एट द यूनिवर्सिटी लेवल। नाउ लेट्स सी द मॉप अप राउंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। द कैंडिडेट हु ज्वाइन द सीट इन राउंड टू नॉट एलिजिबल। वो बच्चे जिनको राउंड टू में सीट मिल गया है वो मॉप अप राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है, ओके। अलॉटेड सीट इन मॉप अप राउंड बाई DGS। जो लोग मॉप अप राउंड में DGS के थ्रू सीट मिल गया है वो एस्ट्रे राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है। कैंडिडेट ज्वाइन द अलॉटेड सीट इन राउंड टू नॉट एलिजिबल। कैंडिडेट हु डिड नॉट रजिस्टर इन एनी राउंड। जो लोग एक भी राउंड में रजिस्टर्ड नहीं किए हैं वो भी एस्ट्रे राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है, ओके। नाउ यू कैन सी द गवर्नमेंट कोटा मॉप अप राउंड, ओके, गवर्नमेंट कोटा मॉप अप राउंड। वैकेंट सीट आफ्टर राउंड टू, जो कि राउंड टू के बाद जो वैकेंट, ये स्टेट काउंसलिंग है, ठीक है, गवर्नमेंट कोटा मॉप अप राउंड। ऑल इंडिया कोटा से जो सीट बचती है, ठीक है, आफ्टर MCC राउंड टू रिवर्टेड बैक टू द स्टेट फॉर द मॉप अप राउंड, और वो सीट क्या कर दी जाती है स्टेट को भेज दी जाती है। नाउ द राउंड टू वैकेंट सीट प्लस द रिवर्टेड सीट फ्रॉम द MCC, ये दोनों को मिला के, राउंड टू की जो वैकेंट सीट है और रिवर्टेड सीट फ्रॉम द MCC, दोनों को मिला के एक स्टेट लेवल की, ठीक है, मॉप अप होती है। फ्रेश रजिस्ट्रेशन नॉट अलाउड फॉर द स्ट्रे वैकेंसी सीट। जो एस्ट्रे वैकेंसी सीट है उसमें फ्रेश रजिस्ट्रेशन अलाउ नहीं है, मतलब अगर आप फर्स्ट सेकेंड या मॉप अप में रजिस्टर किए हैं तो ही आप एस्ट्रे वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। फाइनल राउंड ऑफ MCC काउंसलिंग, काउंसलिंग कंडक्टेड बाय द MCC, टोटल कैंडिडेट इन मेरिट इज इक्वल टू एस्ट्रे वैकेंसी सीट इंटू 10। जितने भी मतलब वैकेंसी है वो एस्ट्रे वैकेंसी मल्टीप्लाइड बाई 10 टोटल कैंडिडेट इन मेरिट, केवल उतने ही लोगों को मेरिट में लिया जाता है। ऑफलाइन काउंसलिंग, रिपोर्टिंग टू द कॉलेज यू वॉन्ट टू गेट द सीट। आपको उस कॉलेज को विजिट करना पड़ेगा जहाँ पे आपको सीट चाहिए, ओके। मॉप अप राउंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फर्स्ट टाइम रजिस्टर्ड कैंडिडेट। जो लोग ऑलरेडी रजिस्टर्ड किए हैं उनको कोई दिक्कत नहीं है, जो लोग नहीं किए हैं वो फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कैंडिडेट नॉट गेट सीट इन राउंड वन एंड राउंड टू, और जो राउंड वन राउंड टू में सीट नहीं पाए हैं वही मॉप अप राउंड के लिए एलिजिबल हैं।
All candidate except to hold those who holding seat in round one and round two. वो सारे कैंडिडेट एलिजिबल हैं जो कि राउंड वन और राउंड टू में सीट को होल्ड नहीं किए हैं। ध्यान दीजिएगा इस लाइन को। अगर आप राउंड वन या राउंड टू में किसी सीट को होल्ड करके रखे हैं तो आप मॉपअप के लिए एलिजिबल नहीं हैं। फ्रेश रजिस्ट्रेशन फॉर द मॉपअप राउंड नॉट रिक्वायर्ड फॉर द अर्लियर। जो लोग अर्लियर मतलब वो रजिस्टर्ड किए हैं उनके लिए फिर से फ्रेश रजिस्ट्रेशन ज़रूरी नहीं है मॉपअप के लिए। फ्रेश चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग होगा वो ज़रूरी है। प्रोसेस ऑफ सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस होगा। देन रिजल्ट पब्लिकेशन रिपोर्टिंग टू द अलॉटेड कॉलेज। सो आई थिंक आपको बहुत कुछ नॉलेज यहाँ से मिला होगा। अगर कोई डाउट आती है तो आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। तो एक सिंपल सा इसका आपको शॉर्ट में बताता हूँ कि जो लोग राउंड वन राउंड टू में सीट नहीं मिला है मॉपअप के लिए वही एलिजिबल हैं। अगर किसी को राउंड वन या राउंड टू में सीट मिल गया है वो मॉपअप के लिए एलिजिबल नहीं है। अगर किसी को राउंड वन या राउंड टू में सीट को होल्ड पे रखा है वो भी मॉपअप में एलिजिबल नहीं है। ठीक है, मॉपअप के लिए कोई भी जो राउंड वन राउंड टू में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकता है। अगर आप राउंड वन राउंड टू और मॉपअप या राउंड थ्री में रजिस्टर्ड नहीं किए हैं तो आप एस्ट्रे वैकेंसी के लिए एलिजिबल नहीं हैं। ठीक है, तो इस टाइप की ढेर सारी बातें हैं, आप ये डेटा देख के भी समझ सकते हैं। ठीक है, ओके। सो आई थिंक मैंने आपको बहुत सारे न्यूज़ बताए। अगर आपको अच्छा लगता हो तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अस एंड कीप वॉचिंग, कीप एंजॉइंग, keep laughing, have a nice day, thank you.